आज मैं जाऊंगा जयपुर के इस छिपे वाटरफॉल में। आज पूरे दिन ही बारिश आ रही थी तो मैं और मेरे दोस्त चल जाते हैं जल महल। यहाँ काफी देर बारिश में भीगने के बाद हम चल जाते हैं थोड़ा और आगे, और यहाँ हम ठंडी ठंडी हवाओं के मजे लेके घर जा ही रहे होते हैं तो हमें दिखता है एक छोटा सा वाटरफॉल। और वाटरफॉल से याद आया, यहाँ पास एक वाटरफॉल है और जल महल में भी काफी भीड़ हो चुकी थी तो हम चले आते हैं प्रभातपुरी का खुला, जो कि जल महल से 1 किलोमीटर ही आगे है। और कसम से यहाँ का जो व्यू था काफी ही शानदार था। काफी देर चलने के बाद हमें दिखता है ये बहता हुआ पानी, इसका मतलब वाटरफॉल आसपास ही था। तो मैं भाग कर जाता हूँ और देखता हूँ ये वाटरफॉल। और सच में ये देखकर तो मैं नहाने जाने ही वाला था, लेकिन यहाँ का पानी थोड़ा गंदा था इसलिए मैं तो नहीं गया। लेकिन हमारे साथ जो आए थे वो तो बिना सोचे समझे कूद गए थे और हम भी निकल गए थे अपने घर की ओर। तो मैं आपको मिलता हूँ अगले व्लॉग पर।